स्वास्थ्य और आयुर्वेद चैनल में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को एक और औषधीय पौधे से परिचित करवा रहा हूं, जिसका नाम छुई मुई या लज्जावंती, अंजलि कारिका आदि नामों से जाना जाता है। इसके प्रयोजन हैं मूल, पत्र, कांड एवं बीज। ये एक शाखित प्रसरणशील कंटक युक्त गुल्म पत्र संयुक्त संवेदनशील लंबे पत्रवृंत वाले, जिनमें 4 पत्रक दंड पत्रिका वृंत निकले होते हैं। फलियां संयुक्त संधि युक्त तथा सूक्ष्म कांटे वाली होती हैं। ये जो देख रहे हो इसके फल हैं, ये इसकी पत्तियां हैं और ये इसके फूल हैं। इन्हें छूने से ये तुरंत मुरझा जाते हैं। ये देख लीजिए, ये इन्हें अगर पकड़ा जाए तो ये तुरंत मुरझा जाते हैं। ये तुरंत मुरझा जाते हैं। इसमें जो रासायनिक संगठन पाए जाते हैं, इनके बीजों में इम्यूनो अम्ल, बीज के तेल में लिनोलिक अम्ल, आलिक अम्ल, पामेटिक अम्ल, स्टेराइक अम्ल तथा वेहनिक अम्ल पाए जाते हैं। ये शीतल चरपरा होता है। इसका उपयोग रक्तस्रावी रोगों में, अतिसार में, योनि दोष में, छालों, अर्श, नारी वर्ण, भकंदर, अस्मरी, मूत्र रोगों में, कास रोग में, रक्त दोष, सुइस रोग में लाभकारी होता है। किसी लोहे के औजार से अगर कट गए हो, घाव हो गया हो, उसी के कारण रक्तस्राव होता हो, तो इसके ताजे मूल का तेल पकाकर उससे ड्रेसिंग करने से घावों में रूज आती है एवं रक्तस्राव बंद होता है। अस्मरी एवं मूत्र रोगों में इसके मूल का क्वाथ देने से लाभ होता है। ग्रंथियों के सूजन में इसके पत्रों का कल्क प्रयोग किया जाता है। अर्श में इनके पत्रों का चूर्ण दूध के साथ सेवन करने से अर्श ठीक हो जाता है। इनके मूल का क्वाथ बहुत ही लाभकारी है इन सब रोगों में। इसके मूल को हाथ पर घिसकर या इसके मूल को हाथ पर बांध करके, चाहे जैसा विषैला सर्प हो उसको पकड़ा जा सकता है। वैसे हमारा आजमाया हुआ नहीं है, लेकिन मैंने पुस्तकों में इसे पढ़ा है। इसको कोई करने मत लगना। इसके मूल का क्वाथ अल्सरेटिव कोलाइटिस प्रवाहिका में भी बहुत ही लाभकारी है। घाव में इनके पत्रों को पीसकर इनका कल्क बनाकर घाव पर रखने से शीघ्र ही घाव भर जाते हैं। काली खांसी में, जिसे whooping कफ कहते हैं, इसके मूल का चूर्ण एक एक रत्ती मधु के साथ चटाने से बच्चों की काली खांसी या कुकुर खांसी ठीक हो जाती है। इसके अतिरिक्त मूत्रारोध तथा अस्मरी में भी ये बहुत लाभकारी औषध मानी गई है। इनके सुरस की मात्रा है 1-1 तोला। इनके मूल जो मैंने बताया है उसी हिसाब से इनके मूल का प्रयोग करें। ये बहुत ही अच्छी जड़ी बूटी है। ये देखने में तो बहुत छोटी होती है। इसे ज़्यादातर लोग घरों में शो के लिए लगाए होते हैं। अगर हमारे द्वारा बताई गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए बेल वाला बटन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।